लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने एक कमेंट पिन किया था जिसमें लिस्ट ऑफ 7 वीडियोस दिया था। उसमें से सबसे ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो था रियल लाइफ टाइपिंग टेस्ट एक्सपीरियंस जो हमने 2021 एग्ज़ाम में दिया था। जिनका भी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है अभी, उनका सबसे ज़्यादा डिमांड वही था। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप ओपन करते हो साइड में आपको टाइपिंग मीटर दिखता है। ठीक है, उसका एक्सटेंशन ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। जैसे कि आप इंस्टॉल कर लोगे, साइड में ये आ जाएगा टाइपिंग एक्सटेंशन। उससे आपको आपकी टाइपिंग स्पीड पता चल जाएगी। उसके बाद अपना नाम आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए, एंटर। देन आफ्टर दैट यहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेस हैं। ठीक है, तो ये कोर्सेस डायरेक्ट स्किप करना एंड डायरेक्टली टाइपिंग टेस्ट पे चले जाना। टाइपिंग टेस्ट पे सिंस हमारा ट्रायल वर्जन है तो सिर्फ 2 मिनट यहाँ पे अलाउ करता है। कोई बात नहीं, 2 मिनट के 5 टेस्ट कंटिन्यू दे देना, 10 मिनट हो जाएंगे। ठीक है, ये सिलेक्ट कर लेते हैं हमारा पैरा और टेस्ट स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, 2 मिनट का टाइम आ गया है। अब टाइपिंग स्टार्ट कर लेते हैं। लेट मी टेल यू वन थिंग, टाइपिंग टेस्ट बहुत इजी होता है। ठीक है, आप बहुत इजीली कीबोर्ड की तरफ देख के, स्क्रीन की तरफ देख के टाइप कर सकते हो। ऐसा बिल्कुल नेसेसरी नहीं है कि आपको सारी कीबोर्ड्स और फिंगर्स लर्न होना चाहिए। बस एक है कि जो स्पेस का बटन है वो अपने थंब पे हमेशा याद रखना। एंड जितने भी आपके लेटर्स है, कौन सा लेटर कीबोर्ड में कहाँ पे प्लेस्ड है, वो बस इतना याद रखो सो दैट आपको टाइम पे वहाँ पे ढूंढना ना पड़े कि भाई ये लेटर कहाँ पे है। एंड जितने भी सिंबल्स है, ठीक है, कॉमा, फुल स्टॉप, ब्रैकेट्स, वो सारे आपको लर्न होने चाहिए कि कीबोर्ड पे वो कहाँ पे प्लेस्ड है, सो दैट आपको ढूंढना ना पड़े, आपका 10 सेकंड वो ढूंढने में ही ना चले जाए। एंड आई एम वेरी श्योर मॉर्निंग में 10 मिनट, इवनिंग में 10 मिनट, ज़्यादा टाइम मत देना। आई एम वेरी श्योर आप लोगों के बाकी एग्ज़ाम्स भी होंगे, जो भी आप लोग बाकी की भी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। बाकी एग्ज़ाम पे फोकस करो। इसमें सिर्फ मॉर्निंग में 10 मिनट और इवनिंग में 10 मिनट दे दो, टाइम काम हो जाएगा। इतना कोई स्ट्रेस लेने वाली बात नहीं है, बहुत ईजीली आप क्लियर कर लोगे। ठीक है, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, 10 मिनट्स का होने वाला है एंड बैक स्पेस अलाउड है। तो आपको इतना कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि एक्यूरेसी कैसी है, क्या नहीं है। लेकिन प्रैक्टिस करते टाइम पे सबसे पहली चीज़ फोकस ऑन एक्यूरेसी, सो दैट आपको बार बार बैक स्पेस दबाना ना पड़े, क्योंकि बैक स्पेस आपका की डिप्रेशन में काउंट नहीं होता। एज वी हैव कंप्लीटेड आवर एक्सरसाइज एंड यहाँ पे आपका रिजल्ट आ जाएगा। 2 मिनट्स, स्पीड 25 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, एंड हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, 35 वर्ड्स पर मिनट। सो आप ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहना, सुबह शाम, बस 10-10 मिनट, आपका वो अपने आप स्पीड बढ़ जाएगा। सेकंड वाला, इसमें भी 2 मिनट का टाइम रखा हुआ है। ठीक है, स्टार्ट टेस्ट कर देते हैं। ठीक है, ये पूरा 2 मिनट हम लोग ट्राई करके देखते क्या स्पीड होती है। इस बार थोड़ा फास्ट करने का ट्राई करते हैं। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स जो लोग महाराष्ट्र से अप्लाई किए थे, उनका मुंबई ही सेंटर आएगा, क्योंकि बहुत कम लोगों का टाइपिंग में शॉर्टलिस्ट होता है। वैसे तो आपका रिज़ल्ट भी अभी आ जाएगा कुछ दिनों में, एंड आई एम वेरी श्योर आपका दिसंबर एंड तक या जनवरी स्टार्टिंग तक आपका ज्वाइनिंग आने वाला है। सो बी प्रिपेयर्ड, टाइपिंग टेस्ट बहुत अच्छे से देना है। ठीक है, एंड घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मुझे याद है, मैंने कुछ 2500 मेरे की डिप्रेशन हुआ था, एंड रिज़ल्ट टाइपिंग टेस्ट का आपका तुरंत आ जाता है। जैसे आप सबमिट कर देते हो,
आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाता है कि आपने कितना टाइम लिया है एंड एक्यूरेसी क्या है एंड कितना की डिप्रेशन आया आपका। सो घबराने वाली बात नहीं है। एंड लेट मी टेल यू, प्लीज़ डोंट वेस्ट योर टाइम ऑन प्रैक्टिसिंग टाइपिंग टेस्ट एंड टेकिंग अननेसेसरी स्ट्रेस, ओके। बाकी की एग्ज़ाम्स भी होंगी, बाकी के एग्ज़ाम्स का भी आप प्रिपरेशन करो। 35 मिनट्स बचा है एंड ऐसे ही जैसे यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है वैसे ही वहाँ पे भी आपका हाईलाइट हो जाएगा। सो इट विल बी बेनिफिशियल फॉर यू। बस थोड़ा सा बच्चा है, ये कंप्लीट कर लेते हैं, फिर देखते हैं हमारा इस बार स्पीड क्या होता है। एंड ये जो मीटर है, ये टाइपिंग मास्टर यूज़ करते टाइम ये मीटर काम नहीं करता, जो टाइपिंग मीटर है, ठीक है। कंप्लीटेड, ठीक है। नेक्स्ट, इस बार 31 वर्ड्स पर मिनट आया है हमारा रिजल्ट, ठीक है। लास्ट टाइम से 5 वर्ड्स पर मिनट बेटर है। ठीक है, ये हो गया टाइपिंग मास्टर। यहाँ पे आप प्रैक्टिस कीजिए, आपका इजीली स्पीड बढ़ जाएगी, इजीली आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, कुछ घबराने वाली बात नहीं है। उसके बाद एक और वेबसाइट है टाइपिंग बाबा, आई थिंक दिस इज़ वेरी फेमस वेबसाइट। टाइपिंग बाबा पे जाते हैं, यहाँ से सर्च कर लीजिए, जो पहला ही लिंक है वो ओपन करने के बाद टाइपिंग टेस्ट आ जाता है। यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, आप हिंदी हो तो आप हिंदी कर लीजिए, इंग्लिश वाले इंग्लिश कर लेना। नाम डाल दीजिए, यहाँ पे आप टाइम पीरियड सिलेक्ट कर सकते हो, 10 मिनट्स, ठीक है। मैं यहाँ पे 2 मिनट्स सिलेक्ट करता हूँ बस आपको दिखाने के लिए। उसके बाद सेट वर्ड लिमिट डिसेबल्ड, बैक स्पेस अनेबल है तो अनेबल करना, ठीक है। एंड स्टार्ट इन एग्ज़ाम मोड। हमारा पैरा आ गया है एंड राइट साइड में ध्यान दीजिए, इस बार ये टाइपिंग मीटर काम करेगा, ठीक है। सो वी विल गेट अवर रियल टाइम टाइपिंग वर्ड पर मिनट। हमारा स्पीड क्या होता है वो हमें रियल टाइम मिल जाएगा, ठीक है। आई वुड रिकमेंड कि आप अपना प्रैक्टिस अपने लैपटॉप या पीसी पे करो। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो नेट कैफ़े में चले जाओ, लेकिन डोंट प्रैक्टिस ऑन मोबाइल, इट इज़ ऑफ यूजलेस। एंड प्रैक्टिस करते टाइम पे जो आपका कीबोर्ड है, ठीक है, जो बड़ा कीबोर्ड आता है जो नेट कैफ़ेज़ में वगैरह रहता है वो कीबोर्ड यूज़ करना। अगर आपके पास लैपटॉप है तो कुछ 200-300 रुपये का कीबोर्ड आता है ब्लैक वाला, वो कीबोर्ड यूज़ करना। आपको सभी कीज़ का आइडिया होना बहुत ज़रूरी है, कौन सी की कहाँ पे प्लेस्ड है। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपका जो सिंबल्स है, ठीक है, उसमें आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है बच्चों का। सो सिंबल्स की प्लेसमेंट कहाँ पे है ये याद रखना ज़रूरी है। नॉट नेसेसरी कि फिंगर्स के हिसाब से आपको प्लेसमेंट पता हो, ठीक है। फिंगर्स के हिसाब से प्लेसमेंट नहीं भी पता तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कहाँ पे है, कैसा है, कीबोर्ड में कौन से साइड में प्लेस्ड है, राइट साइड में, लेफ्ट साइड में, सेंटर में है, ठीक है, ये सब पता रहना ज़रूरी है, सो दैट आपका टाइम वेस्ट ना हो। चलो ये कंप्लीट कर लेते हैं अभी। देखो आप मेरी रियल टाइम स्पीड देख सकते हो, आप राइट साइड में जो नीचे मीटर है वहाँ पे दिख रहा होगा 39, 40, 45। सो ये बहुत हेल्पफुल हो जाता है आपका रियल टाइम स्पीड देखने के लिए।
एंड प्लीज़ फोकस ऑन एक्यूरेसी। बार बार बैक स्पेस दबा के कोई मतलब नहीं है, क्योंकि बैक स्पेस विल नॉट बी काउंटेड एज योर की डिप्रेशन। ओके, सो बिल्कुल मिस्टेक्स नहीं करना। थोड़ा बहुत चल जाएगा, बस अपना काम रखना, कूल रखना, ठीक है। चलो इसको कंप्लीट कर लेते हैं अभी। सो ये देखो रिजल्ट आ गया है 31.60 वर्ड पर मिनट, ठीक है, एंड 9480 की डिप्रेशन पर आवर। एज पर नोटिफिकेशन हमारा रिक्वायरमेंट है 35 वर्ड्स पर मिनट एंड की डिप्रेशन इज 10,500 की डिप्रेशन पर आवर एज पर नोट। एंड हिंदी वालों के लिए थोड़ा कम है, 5 वर्ड्स का डिफरेंस है। सो यहाँ पे हमारा आ रहा है 33.60 वर्ड्स पर मिनट। अगर कैलकुलेशन करते हैं तो 10 मिनट में आता है 1750 की डिप्रेशन, ठीक है। सो आई थिंक यू कैन ईजिली डू 1750। मुझे याद है मैंने अपना 2500 की डिप्रेशन किया था 10 मिनट में। सो आप लोग भी बहुत इजीली कर लोगे, ठीक है। बस इसी चीज़ को फोकस रखना कि 1750 से ऊपर लेना है कुछ भी करके। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, गुड बाय।